हेलो नमस्कार, आप सभी का इस चैनल में स्वागत करता हूं। और इस वीडियो में हम लोग देखेंगे बेल्ट्रॉन द्वारा रिलीज़ किया गया है इम्पोर्टेंट नोटिस, और इस नोटिस के बारे में कंप्लीट जानकारी देंगे। और अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। और चलते हैं इस वीडियो में क्या कुछ है देख लेते हैं। तो ये नोटिस निकल के आ रही है और इसमें क्या कुछ है, तो री एग्ज़ाम पुनः परीक्षा के संबंध में सूचना दिया गया है। और जिसका भी जिस भी शिफ्ट का जो कैंसिल किया गया था उसका री एग्ज़ाम का जो डेट निर्धारित किया गया है 27 जनवरी 2025 को। तो जिनका भी अभी बचा हुआ है टाइपिंग और ये एमसीक्यू टेस्ट, वो अब अपनी तैयारी में लग जाएं, क्योंकि अब यहाँ पे डेट निर्धारित कर दिया गया है। यहाँ पे पहला में दिया गया कि शुभ झांसी डिजिटल सेंटर पटना में 7/10/2024 दोनों शिफ्ट का जो है पुनः परीक्षा का प्रकार है एमसीक्यू और टेस्ट टाइपिंग दोनों लिया जाएगा 27 जनवरी 2025 को। और बिहार के सभी सेंटर 7/10/2024 एवं 8/10/2024 केवल टाइपिंग ली जाएगी। कब? तो 27 जनवरी 2025। तो बहुत दिनों से इस चीज़ का इंतज़ार था स्टूडेंट को, लेकिन फाइनली अब ये नोटिस निकाल दिया गया है। और अब आप लोग इसके रिगार्डिंग अब आप एडमिट कार्ड कब जारी किया जाएगा, इसके रिगार्डिंग भी दिया गया है कि अभ्यर्थियों को निर्देश दिया जाता है कि पुनः परीक्षा से संबंधित एडमिट कार्ड सृजन के लिए निगम की आधिकारिक वेबसाइट अर्थात ये जो वेबसाइट ऑफिशियल वेबसाइट दिया गया है, उसमें आपको क्या है, पुनः परीक्षा की निर्धारित तिथि के करीब 4 या 5 दिन पूर्व आपको एडमिट कार्ड डाउनलोड करने का ऑप्शन दिया जाएगा। तो आप जा कर के आप डाउनलोड कर पाएंगे। और अगर कुछ और भी कुछ क्वेरीज है तो यहाँ पे आप पूछ सकते हैं। और तो जिनका भी एग्ज़ाम री एग्ज़ाम जिसे होना था उनके लिए बहुत ही खुशखबरी है। साथ में ये भी चीज़ें हैं कि अगर ये एग्ज़ाम ले लिया जाता है तो उसके बाद सभी का रिजल्ट भी जारी कर दिया जाएगा। तो ये एक अच्छी न्यूज़ निकल के आ रही है। अगर आपको ये लग रहा है कि न्यूज़ काफ़ी अच्छा लगा है तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। क्या कुछ इसमें आपकी क्वेरीज रह गई है आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, मैं उसको प्रॉपर रिप्लाई करूँगा। तो चलिए अब आप लोग तैयारी में लग जाएं, क्योंकि इसका री एग्ज़ाम लेने के बाद तुरंत उसके बाद आंसर की रिलीज़ किया जाएगा, उसके बाद एग्ज़ाम का रिजल्ट भी दे दिया जाएगा। थैंक यू। इस वीडियो में इतना ही। क्या कुछ और भी कुछ अगर जिसमें कुछ परिवर्तन होता है तो उसको लेकर के मैं वीडियो लेकर के आऊँगा। तो तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।